एक दिन भीम डॉक्टर बनकर जानवरों का इलाज स्टार्ट कर देता है। वो गाय के बच्चे को चेक करके एक भुट्टा खिला देता है, जिससे वो ठीक होकर दौड़ने लगता है। ये देखकर खरगोश भी जानबूझकर बीमारी का नाटक करता है। उसको भी भुट्टा खिलाते ही भाग जाता है। अब तो जानवरों की लाइन ही लग जाती है। मुर्गे को भी जुकाम हो जाती है, जिसको एक भुट्टा खिलाते ही ठीक हो जाता है। उसके बाद भेड़ को चेक करके भुट्टा खिलाते ही वो भी ठीक हो जाती है। अब बारी आती है हाथी की, जिसके कांटा चुभा था। वो कांटे को निकाल कर उसको भी भुट्टा खिला देता है, जिससे वो भी ठीक हो जाता है और मस्ती से सभी मिलकर खेलने लगते हैं। तभी डॉक्टर आ जाता है, जिसको उसकी मशीन दे देता है और उसको भी एक भुट्टा खिला देता है, जिससे वो भी खुश हो जाता है।